व्यूअर्स, दिस इज अब्दुल बासित फ्रॉम शारी मोटर्स। और अब हम आपके लिए जो बाइक लेकर आए हैं ये हमारा पुराना मॉडल है जो कि पहले भी हम इंपोर्ट कर चुके हैं वुल्फ 250 के नाम से। बट अब जो मॉडल आया है वो काफ़ी इम्प्रूव्ड मॉडल है। उसकी वजह ये है कि इसके अंदर अब जोंक्शन CB 250 इंजन लगा हुआ है विद 4 वॉल्व इंजन। 4 वॉल्व हेड के अंदर ये लगा हुआ है जिसकी वजह से इसकी स्ट्रेंथ के अंदर काफ़ी फ़र्क आया है। सेकेंडली बात की जाए बाइक की स्पेसिफिकेशन के लिए तो इसके अंदर फ्रंट पे अपसाइड डाउन शॉक्स दिए हुए हैं, रेयर पे एयर सस्पेंशन दिए हुए हैं। अब जो बाइक आया है इसके अंदर हेडलाइट और स्पीडोमीटर TFT के अंदर भी मौजूद है। 7 लीटर्स का इसके अंदर टैंक होता है, वाटर कूल्ड इसका इंजन है, तकरीबन 24 से 25 HP इसका इंजन प्रोड्यूस कर रहा है। किक इसके साथ दी हुई है, स्टेनलेस स्टील मफलर के साथ ये बाइक मौजूद है। और डर्ट बाइक कैटेगरी के अंदर एक बहुत ही अच्छा बाइक है। एक हमारे पास थीप सीरीज़ है और एक हमारे पास वुल्फ सीरीज़ है। वुल्फ सीरीज़ के अंदर ये बाइक बहुत ही ज़बरदस्त है और हमारे पुराने कस्टमर्स के रिव्यूज़ हैं और उन्हीं रिव्यूज़ के ऊपर चलते हुए हमने इस बाइक को दोबारा इंपोर्ट किया है। अब आपको इस बाइक का थोड़ा सा साउंड चेक कराते हैं, उसके बाद इसकी मज़ीद तफसीलात से आपको आगाह करते हैं। इसका आप साउंड चेक कर सकते हैं, आप इसकी इंजन की बिल्ड क्वालिटी चेक कर सकते हैं। प्लस वाटर कूल्ड इंजन में है तो ये आप किसी भी टेरेन के ऊपर लेके जाएंगे तो आपको कोई डिफिकल्टी नहीं होगी। सिटिंग पोस्चर बहुत अच्छा है, फ्रंट पे अपसाइड डाउन शॉक्स हैं तो आप किसी भी टेरेन में लेके जाएंगे तो इसके अंदर आपके शॉक्स एडजस्टेबल रहेंगे। आप सॉफ्ट भी कर सकते हैं, हार्ड भी कर सकते हैं, डिपेंड अपॉन द टेरेन। ऊपर से इसके अंदर CNC स्पॉकेट लगा हुआ है जिसकी वजह से इसकी जो पिक है, जो वो आपका लंबा टूर होगा और इसकी जो स्पॉकेट्स की लाइफ होगी वो बहुत अच्छी रहेगी। टायर नॉबी टायर है, फ्रंट के ऊपर 21 साइज का टायर है, रेयर पे 18 का टायर है, एल्युमिनियम स्ट्रिंग आर्म दिया हुआ है इसके अंदर। उसके अलावा जहाँ तक इंजन की बात है, देखिए बाइक की जो कोर होती है डर्ट बाइक में वो होता है इंजन। इससे पहले बहुत सारे बाइक आए हैं 250 के अंदर एयर कूल्ड इंजन के अंदर, बट वो लॉन्ग लास्टिंग रहे नहीं। उसकी खास वजह यही है कि वो इंजन जो थे वो इतने ड्यूरेबल ही नहीं थे। अब जो बाइक आया है ये वुल्फ के अंदर, हमारे पास इससे पहले भी आ चुका है वुल्फ के अंदर, मगर वो 2 वॉल्व इंजन के अंदर था, अब आया 4 वॉल्व इंजन के अंदर। तो पिक के लिहाज से, पावर के लिहाज से, ऑफ रोडिंग के हिसाब से, टूरिंग के हिसाब से वन ऑफ द बेस्ट बाइक है। तकरीबन तमाम हमारे यूनिट्स बिक चुके हैं, ये लास्ट यूनिट स्टॉक के अंदर है और इसकी प्राइस जो है वो 10.5 लाख रुपए। इस बाइक की मजीद तफसीलात अगर आपको चाहिए तो आप हमारे फेसबुक पेज पे भी देख सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमारा नंबर फ्लैश हो रहा होगा, और हमारे इंस्टाग्राम पेज पे देख सकते हैं। जहाँ तक कि पार्ट्स की बात है तो हमारा कोई भी बाइक लेंगे उसके A to Z पार्ट्स हमारे पास स्टॉक में अवेलेबल हैं, हर चीज़ हमारे पास अवेलेबल होती है, सर्विसेज हमारे पास अवेलेबल हैं। इंशाल्लाह ताला आपको अच्छा बैकअप देंगे। दूसरी बात, हमारी लोकेशन के बारे में पूछा जाता है तो हम मेन रीगल चौक पे सदर अकबर रोड में, जब मोटरसाइकिल मार्केट में आप एंटर होते हैं तो लेफ्ट का दूसरा शोरूम हमारा है। और आप आएँ, इसकी क्वालिटी को विटनेस करें, दूसरे बाइक्स की क्वालिटी को विटनेस करें, इंशाल्लाह ताला आप मायूस नहीं होंगे। जज़ाकल्लाह खैर, अपना बहुत ख्याल रखिएगा।